दोस्तों अगर आपको बार बार या ज्यादा डकार आने की प्रॉब्लम है और बार बार डकार के कारण आप बहुत ज्यादा तंग हैं और बार बार डकार और बहुत ज्यादा डकार की आवाज आने के कारण आपको किसी से भी बात करने में या किसी मीटिंग में जाने में शर्मिंदगी महसूस होती है। लगातार डकार आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि कोई पाचन संबंधी समस्या या स्ट्रेस या कुछ खाने वाली चीजें जैसे कि मूली, प्याज, फूल गोभी, दालें और कोल्ड ड्रिंक गैस पैदा कर सकती हैं और डकार का कारण बन सकते हैं। और डकार के लिए जो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है कार्बोवेज 30, इसकी दो दो बूंदे सुबह शाम दोपहर को 5 दिन लेने से डकार की बीमारी को खत्म कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।